कविता का शीर्षक है अपने। अपनों में ही अपनों को ढूंढा करती थी मैं, अपनों की पदचापों को पहचाना करती मैं, अपनों की दस्तक से पहले उनका नाम बताती मैं, अपनों की छाया से ही आच्छादित होती मैं, फिर भी अपनों में ही अपनों को ढूंढा करती थी मैं। अपनों की हर बात से आशान्वित होती मैं, अपनों की उपलब्धि पर आह्लादित होती मैं, अपनों को जब ठेस लगे तब विभल होती मैं, अपनों की हर बात का अनुमोदन करती मैं, फिर भी अपनों में ही अपनों को ढूंढा करती थी मैं। अपनों से भी अपनेपन की आस लगाती मैं, अपनों के बेगानेपन से यूं तो अनजान नहीं थी मैं, अपनों ने जब रिश्ता तोड़ा तो हैरान हुई थी मैं, अपने ही घर में एक त्यक्ता सामान हुई थी मैं, इतने बरसों बाद सही पर जान गई थी मैं, क्यों अपनों में ही अपनों को ढूंढा करती थी मैं। मैं ये कह रही हूँ, अमावस क्यों होती है? शरारत वाली कविता है, जैसा आपको पता है मैं लिखती हूँ। अमावस क्यों होती है? जब अमावस होती है तो चांद क्या कर रहा होता है? कहीं ये चांद की कोई शरारत तो नहीं? तो मुझे ऐसा लगता है कि चांदनी ने अपने जूड़े में अमावस को बांध रखा है। चांदनी के जूड़े में अमावस है। कविता बाद में आएगी तो, और चांद इससे अनभिज्ञ नहीं है, इसको पता है। तो वही अमावस ने अपने जूड़े में भोर या उजियारा बांध रखा है, ठीक है। तो और चांद जो है अमावस के हृदय की पीड़ा भी समझता है। मतलब हम चांद पे लिखते हैं, चांदनी पे लिखते हैं, अमावस उसकी भी तो कुछ इच्छाएं होगी ना अमावस की। तो चांद जानता है कि अमावस कितने अवसाद में होती है, इसलिए उसे अमावस कहते हैं, क्योंकि उसमें अवसाद बहुत है, इसीलिए शायद उसे अमावस कहते होंगे। तो देखिए इस कविता में अमावस को चांद के कुछ प्रेम पूरित आग्रह का निर्देश है। देखिए अब कविता का शीर्षक ही थोड़ा आपको मुश्किल लगे। तमिश्रा, कविता का शीर्षक तमिश्रा। बिताना चाहता है चांद चांदनी के संग जब कुछ एकांत के पल, बिताना चाहता है चांदनी के संग कुछ एकांत के पल, जब चांद खो जाना चाहता है, हो जाना चाहता है पूरी तरह चांदनी में, तब चांद खोल चांदनी का जूड़ा, खोल चांदनी का जूड़ा कर देता है तमिश्रा को स्वतंत्र। तमिश्रा मतलब अंधकार। तब चांद खोल चांदनी का जूड़ा कर देता है तमिश्रा को स्वतंत्र, भेजता है उसे धरा पर, जाओ तमिश्रा जाओ, एक दिन तुमको भी दिया, बिखेर दो, फैला दो, छिटका दो, बहा दो अमावस धरा पर हर ओर, न जलने देना कल्पना की कंदीलों को, खोल स्मृति के तालों को, जी लेना यथार्थ को आज, खोल स्मृति के तालों को, जी लेना यथार्थ को आज, छू लेना कह लेना इस रात को, सब कुछ अनकहा अनछुआ, बहा देना मेरी वजह से तुम्हारे मन में भरे बारूद को धरा पर, बहा देना मेरी वजह से तुम्हारे मन में भरे बारूद को धरा पर, भूल जाना तुम्हारी पीठ पर पड़ी आंधी पानी की खरोंचों को, भूल जाना तुम्हारी पीठ पर पड़ी आंधी पानी की खरोंचों को, संजोए रखना अपने, संजोए रखने को अपने सुरमई अक्षय यौवन को, पहनकर एक खुशनुमा लिबास, उगा लेना अपनी आंखों की जमीन पर एक सांवली सी आस, मन से छूटे संवेदन के अंशों से उकेर कर झरनों पर गजल, मन के छूटे संवेदन के अंशों से उकेर कर झरनों पर एक गजल, करना उन्हें झंकृत, या बांध लेना अपने ही हृदय के पैरों में घुंघरू, नहाने देना झरनों के पानी पर मरमीली खामोशियों को, नहाने देना झरनों के पानी पर मरमीली खामोशियों को, और हाँ लौटते समय भूलना नहीं, मढ़ देना खामोशियों के माथे पर एक चुप का चुंबन, और खोल देना अपने जूड़े को और कर देना आजाद भोर को। मैंने इसे आप बोल दो ना।